शिवाय नमस्तुभ्यम दर्शकों, आज के इस वीडियो में पूज्य गुरुजी पंडित प्रदीप जी मिश्रा जी ने हरतालिका तीज व्रत पर कुछ किए जाने वाले उपायों को उन्होंने आज की कथा में बताया है। दर्शकों, सुहागिन महिलाओं के लिए हरियाली तीज, मंगला गौरी और करवा चौथ व्रत का बेहद खास महत्व होता है। इन उपवासों को रखने से वैवाहिक जीवन में खुशियों का वास बना रहता है। वहीं पति की लंबी उम्र और तरक्की के लिए भी यह व्रत किए जाते हैं, लेकिन इनमें हरतालिका तीज को सबसे महत्वपूर्ण माना जाता है। यह उपवास पति के स्वास्थ्य और सुख सौभाग्य की कामना के लिए रखा जाता है। हर साल भाद्रपद माह में शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि को हरतालिका तीज का व्रत रखा जाता है। इस दिन भगवान शिव और माता पार्वती की पूजा का विधान है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार हरतालिका तीज व्रत रखने से संतान की प्राप्ति के योग बनते हैं। वहीं कुंवारी लड़कियां भी मनचाहे वर के लिए यह व्रत रखती हैं। ऐसे में आइए जान लेते हैं दर्शकों की हरतालिका तीज के शुभ दिन पर कौन कौन से उपाय करने से भगवान शिव हम लोगों पर जल्दी प्रसन्न होते हैं। हरतालिका तीज के शुभ दिन पर भगवान शिव और मां पार्वती की पूजा करें। फिर पार्वती जी को खीर का भोग लगाएं। इसके बाद इस भोग को प्रसाद के रूप में अपने पति को भी खिलाएं। ऐसा करने से जीवन साथी से रिश्ता मजबूत होता है। हरतालिका तीज के शुभ अवसर पर महादेव की पूजा में विशेष मंत्रों का जाप करें। इस दौरान जरूरतमंद लोगों को अनाज का दान करना चाहिए। ऐसा करने से हर क्षेत्र में तरक्की के योग बनने लगते हैं। साथ ही वैवाहिक जीवन में खुशियां बनी रहती है। इस दौरान एक लाल चुनरी में सुपारी, फूल और सिक्का बांधकर देवी पार्वती को अर्पित करें। ओम गौरी शंकराय नमः मंत्र का जाप करते रहें। माना जाता है कि इससे शादी में आ रही बाधा दूर होती है। हरतालिका तीज के शुभ दिन पर जल में कच्चा दूध मिलाकर उसे शिवलिंग और मां गौरी पर चढ़ाएं। इस दौरान गाय को भी चारा खिलाएं। माना जाता है कि इससे विवाह संबंधी समस्याएं दूर होती हैं। महादेव को बेल पत्रों की माला और केले का फल चढ़ाने से वैवाहिक जीवन में सुख समृद्धि बनी रहती है। तो दर्शकों, उपाय अगर अच्छा लगे आपको तो आप चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा और वीडियो को जितना ज़्यादा हो लाइक और शेयर भी कर लीजिएगा। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हर हर महादेव।